आज हम बटर चिकन बनाएंगे ग्रेवी किंग्स की ग्रेवी के साथ। और उसके ये जो सामान पड़ता है, इंग्रेडिएंट्स है, ये है चिकन टिक्का, तंदूर में हुआ है। इसके इतने बड़े पीसेस, अराउंड 10 of them. This is a butter chicken gravy by GravyKings. Cream, butter, milk, water and some salt. Okay, we're gonna start now. Okay, first you're gonna put a glass of milk in there. Then we're gonna put 4 spoons of gravy, butter chicken gravy. We're gonna mix it up together. इसका भी रंग लाल आ जाएगा। Okay, for this color, now you have to add 2 spoons of cream. 2 spoons, but this size spoon. And 1 tablespoon of butter. फिर इसको मिक्स करेंगे। You have to see बटर चिकन की जो ग्रेवी है कितनी थिक चाहिए। दिस इज द परफेक्ट साइज, परफेक्ट थिकनेस। तो इसको थोड़ा धीरे करके स्टोव को, तो दिस इज रेडी नाउ। दिस इज ऑल सेट for the butter chicken to put a chicken in there. Now we have to put chicken in there. Mix it up together. अब थोड़ा सा पानी डालेंगे हम, इसलिए क्योंकि थोड़ा सा इसको इसमें बॉईल करेंगे थोड़ा सा चिकन को, कि चिकन थोड़ा जो रह गया है वो भी अच्छी तरह बन जाए। उसके बाद फिर उतनी ही थिकनेस से बनाएंगे जितनी थिकनेस पहले थी। अभी थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि चिकन इसमें पूरा पक जाए। क्योंकि अगर चिकन में थोड़ा सा भी कच्चा हो या कुछ हो, इससे पूरा अच्छी तरह गर्म, क्योंकि जो चिकन है इसमें अच्छी तरह ग्रेवी रसनी चाहिए, अच्छी तरह अंदर जानी चाहिए ग्रेवी। तो इसके लिए 1 मिनट के लिए, 1 और 1.5 मिनट के लिए इसको करना पड़ेगा। तो ये देखिए, ये अभी सेम प्रोसीजर आ गया, सेम थिकनेस हो चुकी है जो ग्रेवी की हमें चाहिए। तो द बटर चिकन इज रेडी। So it depends on the salt. If you want to put salt in there, according to the gravy, we have good salt. We don't need to put salt in there. But अगर आपको लगता है कि salt थोड़ा चाहिए तो आप salt डाल सकते हैं, लेकिन इसमें डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हम इसके बाद ये रेस्टोरेंट्स के लिए है, सो इसलिए रेस्टोरेंट में इसको डालेंगे। पहले आप थोड़ी ग्रेवी डालें नीचे, फिर आप चिकन डालेंगे। और आपने इसको गार्निश करना है इसके साथ। There you go. Your butter chicken is ready. So this is going to be delicious butter chicken within 1 minute. So ये अपना 1 मिनट में बन के तैयार हो गया। अगर आप इसमें चिकन की जगह चीज़ डाल देंगे तो ये चीज़ टोमेटो बन जाएगा। सेम प्रोसीजर, सेम एवरीथिंग, जस्ट चीज़ डालना है उसमें।
तो बटर चिकन इज़ रेडी विद बटर चिकन और चीज़ टमेटो। आप इस दोनों चीज़ें इससे बना सकते हैं।